हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर आसिफ, स्पाइन एंड स्पोर्ट्स इंजरी स्पेशलिस्ट। आज हमारे साथ मिस्टर शालीन गुप्ता हैं जो मुरादाबाद में रहते हैं और एक आईटी प्रोफेशनल हैं जिनका ज़्यादातर जो काम है वो सिटिंग जॉब है, कंप्यूटर पर बैठने का काम है ज़्यादा। तो इनको एक पॉस्चरल इशू हुआ है, पॉस्चरल मिसअलाइनमेंट हुआ है और साथ में काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि जब हम आईटी में होते हैं तो हमें कंप्यूटर पर काम करना पड़ता है, मोबाइल का स्क्रीनिंग बहुत ज़्यादा है, तो उससे नेक बेंडिंग भी हमारी आजकल बहुत होती है। नेक बेंडिंग की वजह से जो हमारे सर्वाइकल के डिस्क होते हैं उसमें भी प्रेशर ज़्यादा पड़ने लगता है और डिस्क जो है वो पोस्टीरियर साइड में, बाहर की साइड में थोड़ा बल्जिंग हो जाता है और वहाँ नर्व रूट कंप्रेशंस होने लगते हैं। तो इनका भी सेम यही इशू हुआ है क्योंकि काफ़ी टाइम से इनका बैठने का ही काम था और इनका थोड़ा पॉस्चर जो है वो मिसअलाइंड हुआ है। जैसा हमने अभी इनको मार्क भी किया है कि इनका जो लेफ्ट शोल्डर है वो ज़्यादा ऊपर उठा हुआ है, राइट शोल्डर थोड़ा डाउन है और थोड़ा पॉस्चरल स्क्लेरोसिस भी इनका है। तो शाहीन, आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है और क्या आपका कब से हो रहा है ये मेरे को पिछले 6-7 महीने से है। बट मेरे को पहले ऐसा नहीं लगा था कि कुछ प्रॉब्लम है, बट मैंने 2 महीने पहले अपना एक्सरे करवाया था। तो एक्सरे में मेरा जो C5C6 का उसमें प्रॉब्लम बताया था। तो अभी क्या प्रॉब्लम है कि मेरा जो ये हाथ है और जो पैर है उसमें थोड़ा दर्द रहता है और मेरा जो शोल्डर है उसमें प्रॉब्लम है। तो यहाँ इस पोर्शन में भी बहुत प्रॉब्लम होता है और अभी थोड़े दिन से मेरी जो रीढ़ की हड्डी है उसमें भी थोड़ा दर्द बढ़ा है। वो आपने बताया था कि अब आपने सीधा लेटना शुरू कर दिया। जी, जब बिन एडवाइस के स्लीप ऑन योर बैक, सो बिकॉज ऑफ दैट जो आपका लोअर बैक है वो भी पेन करना शुरू कर दिया। तो C5C6 नर्व रूट कंप्रेशन की वजह से इनको जो है वो आर्म में भी पेन आना शुरू हो गया था, प्लस पूरे नेक में पेन आ रहा था। और क्योंकि साइड लाइन में लेटने में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था तो इनको एडवाइस किया डॉक्टर ने कि आप सीधा लेटिए। अब सीधा लेटने की वजह से जो है थोड़ा पॉस्चरल इशू हुआ है और लोअर बैक में भी जो है इनको पेन आना शुरू हुआ है। तो आज इनका एक हम कायोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करेंगे। आफ्टर इनका जो लेग लेंथ वगैरह मेजर करने के बाद एक इनको एडजस्टमेंट देंगे। आइए, रिलैक्स, बिल्कुल लूज छोड़िए। हाँ, लूज छोड़, बस लूज छोड़िए। एक बार इनका लेग लेंथ चेक कर लेते हैं। लेफ्ट साइड में थोड़ा शॉर्टनिंग है, लूज। दबाने में भी दर्द है? नहीं। यहाँ दर्द है जी। ये इनका C5C6 का स्पाइनस प्रोसेस है। इसको मैं प्रेस कर रहा हूँ तो इनको यहाँ दर्द है। तो टेंडनेस है जो कि शो करती है कि इनका जो बल्जिंग है वो C5C6 पे है। तो सबसे पहले इनका हम T1 और लेफ्ट शोल्डर जो है वो एडजस्ट करेंगे। जस्ट रिलैक्स, लूज जो है। Just loose, relax, loose. Breathe in, breathe out. Relax your shoulders. दोनों shoulders बिल्कुल ढीले छोड़िए और ढीले छोड़िए। एक बार फिर breathe in, breathe out. पूरा सांस बाहर निकालना है। shoulders को और लूज छोड़िए। इनका स्कैपुला का एडजस्टमेंट भी करना होगा क्योंकि ये शोल्डर इनका हाई है। तो जस्ट एडजस्टिंग दिस स्कैपुला। रिलैक्स, लूज, डाउन। मेरी तरफ करवट कीजिए, साइड से लेटिए। हेड डाउन, relax. Breathe in, breathe out.
Lose your back. Turn the side. Lose your back. Breathe in. Breathe out. Straight. Just relax your neck. Loose. Loose. Relax. Breathe in, breathe out. So this was the chiropractic adjustment for the spine, posture misalignment के लिए और C5 C6 के नर्व रूट कंप्रेशन के लिए एक एडजस्टमेंट हमने किया. अगर आपको सिमिलर प्रॉब्लम है, इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम विद द स्पाइन, प्लीज राइट इन द कमेंट बॉक्स एंड we'll get back to you. Thank you very much viewers for watching the video. Thank you very much for appreciating our work. Thank you very much.